आज मेरा 2021 का फर्स्ट मोटो ब्लॉग होने वाला है। मज़ा बहुत सारे लोग हैं यार। जो वाली लकड़ी हम लोगों को ढूंढना पड़ेगा अभी। Hello guys, I am Sandaru and welcome to my new fresh vlog. Hope all are extremely doing well and आज मेरा 2021 का फर्स्ट मोटो ब्लॉग होने वाला है। एंड आज हम लोग सुकी में जा रहे हैं थोड़ा सा चिल आउट करने के लिए। एंड मेरे साथ कौन कौन है, सुकी पहुंचने के बाद आप लोगों को मैं इंट्रोड्यूस करूंगा कौन कौन है मेरे साथ। तो आप लोग थोड़ा सा ये सिनेमेटिक शॉट एंजॉय करिए। आप लोग मुझे कमेंट किया करो, क्योंकि आप लोग मुझे जितना कमेंट करोगे इतना मुझे वीडियो बनाने के लिए मोटिवेट हो जाऊंगा। तो आप लोग कमेंट करो, जो कमेंट करना है करो और जो पूछना है पूछो। मैं सबको रिप्लाई देता हूँ, तो करो जो करना है तो। फिलहाल अभी हम लोग पहुंच गया है नया बस्ती। एंड अभी लगभग टाइम बज चुका है, मे बी अराउंड 1 o'clock, आई थिंक 1 o'clock मे बी अराउंड। लेट्स सी व्हाट्स द टाइम राइट नाउ। नहीं अभी तो 12:18 बज चुका है। क्या बोलते हैं वो बाम्बू का लिप को दिखाया ना, ये सब नज़र आपको टाउन में देखने को नहीं मिलेगा। ये सब नज़र आपको विलेज लाइफ में देखने को मिलेगा। ये सब देख सकते हैं आप लोग। तो शायद बाम्बू का पत्ते ऐसे होके शायद गिर जाएगा और उसके बाद नया पत्ते खिल जाएगा। पत्ते या फिर पत्ता कुछ नहीं चलता है सब कुछ। You already know what happens when we link up. Let's go. पहुंच गया है। कहाँ पहुंच गए हम लोग? सुकी में पहुंचने वाला है। मीन्स सुकी में नहीं, सुकी की गेट में पहुंचने वाला है। तो वहाँ पर दुकान वगैरह है, वहाँ पर जाके हम लोगों को मिनरल वाटर खरीदना पड़ेगा, क्योंकि हम लोग घर से वाटर खरीद कर लेकर नहीं आए हैं। तो हम लोग घर से सिर्फ खाने का चीज़ लेकर आए हैं। तो देखते हैं। तो हम लोग को वो देख रहा है भाई साहब। तो यहाँ पर हम लोग वहाँ पर गेट पास करना पड़ता है। देखते हैं पर बाइक कितना लेते हैं। शायद मे बी अराउंड 40 रुपीज़। जल्दी जाकर वहाँ पर जल्दी जाके हम लोगों को जगह ढूंढना पड़ेगा। अरे भाई आ जाओ। गाड़ी का सिर बहुत खतरनाक से हिल रहा है यार, क्या करूँ। तो मैंने गाड़ी का आगे का स्पीकर को निकाल दिया है, क्योंकि अब मैं इस गाड़ी को नया लुक देने वाला हूँ। तो मैं अभी चेंज नहीं करूँगा लुक को।
स्लोली करूँगा। अभी तो मेरे को एडाप्टर भी लेना है, तो आयु एंड मेरा गाड़ी का भी थोड़ा सा इंजन में प्रॉब्लम हो रहा है, तो इंजन को भी सर्विस देना पड़ेगा। और मैंने डीलर पे उसको चलाने को बोला था, बोल रहा है कि मेरा ये गाड़ी का कुछ रेसर यानी कि ये ऐसे करने वाला ख़राब हो गया है। यस, ऑसम व्यू मैन, ऑसम। तो मैं वहाँ पर पहुँच के आप लोगों में इंट्रोड्यूस करूँगा कौन कौन है मेरे साथ। सब लोग मेरा बचपन का दोस्त ही है, चाइल्डहुड फ्रेंड, गाँव का ही है सब लोग, मेरा सेम गाँव का ही है। आप लोगों को शायद देखने को मिल रहा है पहाड़ का नज़ारा, एंड यहाँ का नज़ारा तो बिल्कुल फ्रेश है, फ्रेश। यहाँ पर आप लोगों को पोल्यूशन मिलेगा, क्या पोल्यूशन मिलेगा, क्योंकि अभी तो बिजली का गाड़ी चल रहा है। नॉइज़ पोल्यूशन मिलेगा और एयर पोल्यूशन, क्योंकि कुछ लोगों का अभी तो BS6 का तो कैथलिक कन्वर्टर आ गया है ना, मेरा तो BS4 है ना, तो मेरा BS4 से निकलता है हार्मफुल गैस। और करण ब्रो का भी शायद BS4 नहीं है, उसका शायद BS3 है, क्योंकि करण ब्रो का बाइक बहुत पुराना मॉडल है। मज़ा बहुत सारे लोग हैं यार, मस्त होता है। मीन्स ऐसे लोग देखने को मिलेगा तो बहुत अच्छा लगेगा, मन को भी अच्छा लगता है और लोग को भी आने में इंटरेस्ट होता है। वो अमेजिंग मैन, अमेजिंग। ब्लॉग माने 요 집을 끊어야 농아 미치나 알레네 마 आपको यहाँ पर अलग अलग से लोग देखने मिलेगा, तो V shape, U shape, X shape, Y shape, means different types of people you can see here. शायद इधर पार्किंग करने के लिए जगह भी नहीं है, क्योंकि आप लोग देख सकते हैं इधर बहुत लोग हैं। हाय इधर गाड़ी पार्किंग करने को नहीं मिलेगा रे। नो तो अभी मैं फाइनली पहुंच गया है। तो बहुत सारे लोग हैं। करण ये इधर है, करण ब्रो हाय बोलो हाय। तो बहुत सॉरी हेलो बोला ब्रो। तो इधर हम लोग देख सकते हैं बहुत सारे लोग हैं। तो इधर खाना पक रहा है, तो हमारे लिए नहीं है, हम लोग तो कुछ
जों माना गिनांगोन Bon. फाया रोड Ibarat यहाँ मोनलाबायगोन दा ऐसे वाली लकड़ी हम लोगों को ढूंढना पड़ेगा अभी तो अभी मैं आप लोगों को नहीं दिखाऊंगा मीन्स अभी हम लोग पोर्क को माने क्या मांगने निकला मिचा ना माने ओमा बेदर का हांगन ना हांगन Mari sugun yaw nengay ke, mari tu. Kuslah zaliane nanay, nengkuna, nenanay nengkuna. Besufaguna zalia. हम लोगों का पोर्क फ्राई रेडी होने वाला है एंड इधर करण ब्रो हाथ से काट रहा है एंड इधर तोपन ब्रो मीन्स शेखा से काट रहा है इधर कोला ने एक पिक्स मैं खा रहा हूँ मैं साथ लिया है मैंने तो 2 पीस साथ लिया है करण ब्रो ने अभी तक कितना पीस 2 पीस और मुकुल ब्रो कितना पीस 2 पीस 2 और तुम कितना पीस खा लिया सिर्फ 1 पीस खा लो